और अब खबर सीकर के अजीतगढ़ के हरिपुरा गांव से है, जहां आए दिन राष्ट्रीय पक्षी मोर के शव मिलने से सनसनी फैली हुई है। पिछले 1 महीने में करीब 1 दर्जन मोरों की मौत हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद भी प्रशासन कुंभकर्णी नींद में सोया हुआ है। गुरुवार को भी घायल मोर को आवारा कुत्तों का निवाला बनता देख स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना वन विभाग को दी, लेकिन सूचना देने के बाद भी विभाग के कर्मचारी मौके पर नहीं पहुंचे और जिससे मोर की मौत हो गई। स्थानीय लोगों में वन विभाग के प्रति आक्रोश बना हुआ है।